हेलो गाइस, आपका स्वागत है हमारी नई वीडियो में। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास FZ वर्जन 3 आई है, जिसमें कस्टमर की कंप्लेंट है कि बैरिंग बार बार ख़राब हो जा रहे हैं। पिछले हफ्ते बैरिंग क्यों ख़राब हो जा रहे हैं गाइस? क्योंकि जिसमें हम बैरिंग फिट करते हैं, जिसे हब बोलते हैं, ड्राइव बोलते हैं, तो गाइस ये कट चुकी है इसकी। तो ये पार्ट्स हमें गाइस नया डालना पड़ेगा। तो ये पार्ट्स रहेगा गाइस हमारा 450 रुपये का। कस्टमर को बताया, कस्टमर बोला इसको चेंज कर दीजिए। अगर आपको भी कोई ऐसी समस्या या प्रॉब्लम लगती है तो उसको चेंज कर दीजिए, ना ही कि कस्टमर को बहाने बताइए और उसको जुगाड़ कीजिए। क्योंकि अगर हम बताएंगे नहीं तो कस्टमर कराएगा नहीं। और कोई भी अगर आपको ये बोलता है कि आप नहीं कर पाओगे, आपको अगर ऐसे कोई भी ख्यालात बोलता है, तो आप अपने काम में लगे रहें, नहीं कि उनकी बातों पर गौर करें। मुझे भी बहुत लोग बोलते थे कि तू कुछ नहीं कर सकता, तू क्या कर सकता है, तू बस यही कर सकता है, उल्टे सीधे काम बिगाड़ सकता है। बट ऐसे ख्याल अपने दिमाग से निकाल दीजिए, क्योंकि एक न एक दिन आदमी सक्सेस हो ही जाता है। फिर उनको मुंह तोड़ जवाब अपनी कामयाबी से दीजिए, ना ही कि बोली से। अपना ख्याल रखें। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।